Hazir janab, Hani Amir. Present. And you're watching us on Drama Central. Shabash. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Is it chand pe daagh nahi? Kya se kya ho gaya na manuma? Kahan main tumhari shaadi ki taiyariyan kar rahi thi aur ab kahan mera Dubai ka visa lag gaya? Talab raha tha mera baap. Kaise teri taraf dekh raha tha amma. लगता है माने मेरी बात का बुरा मान लिया है तभी आवाज ही नहीं थी सुबह से क्यों मैंने इतना सब कुछ कह दिया था उन्हें आपसे कल की बातों के लिए माफी मांगनी थी मुझे इतना सब कुछ कहना नहीं चाहिए था पता नहीं क्यों मैंने कह दिया मैं आपसे वादा करती हूँ कि अब के बाद से ऐसा नहीं होगा मैं नाश्ता बनाने जा रही हूँ आप भी उठ जाए पहले बहुत छुट्टियाँ हो गई हैं अम्मा अम्मा सुनदा ही नहीं कोई हाल मेरा माए नी किनू जा मैं कवां हुण तेरे बिना माए नी सुनदा ही नहीं कोई हाल मेरा माए नी किनू जा मैं कवां हुण तेरे बिना माए नी अखियां रोण रोण बेबे काला चोला कैसे चचा है क्या कहते जाके तारीफ करके आऊं इस हवेली में
غمزدہ محال دیکھنے کا. کب سے میرا خواب تھا لالی. اچھا کہ پورا ہوا. نازنین کو بلا کر لا. نازنین آپ بچپن کا منگیتر بچپن کی پالی ہوئی بہن کا شوہر بن گیا. سیبی مجھے میری بچی سے جدا مت کرے. چھوڑو مجھے بیبی. چودھری صاحب بیبی اگر جا رہے تو مجھے بھی ساتھ لے کے جائے گا. میں کیا کروں گی پیچھے سے. بیبی سے ڈر نہیں لگتا. تمہارے چلے جانے سے ڈر لگتا ہے. قدرتی موت تھی خودکشی تھی کہ قتل. تم مجھے اما کا قاتل کہہ رہی ہو. اس چاند پہ داغ نہیں. بہن کا جانے کا وقت تو نہیں تھا ابھی. ارے کل تو بیٹی کی خوشی دیکھیے اور آج خوشی میں چل بسی. میری بہن میاں ایسے ہی آ گئے. میں آپ سے کیا چھپا ہے بو. بڑی بیٹی کا ور توڑ کے چھوٹی بیٹی کو بیا دیا. اس بات پہ معلومات کے دل پہ کیا گزری ہوگی. بچپن کا منگیتر بچپن کی پالی ہوئی بہن کا شوہر بن گیا. خیر یہ سب تو اللہ اور اس کے بندے کے بیچ کی بات. اس وقت مانوما بہت غصہ ہے اور دکھی بھی. ایک رات میں ساس کو موت نے گلے لگا دیا یا پھر بیٹی نے لگوا دیا. یہی تھی دوست یہی تھی بہن چلی گئی. مانوما میت کو لے کے جانا ہے. تدفین کے لیے دیر ہو رہی ہے. ایسے کیسے لے کے جا سکتے ہیں آپ. آپ دیکھ نہیں رہے اماں سو رہے. مانوما ہوش میں آؤ. تدفین کے لیے دیر ہو رہی ہے. میت کو لے کر جانا ہے. میں آپ سے کہہ رہی ہوں نا اماں سو رہی ہے. ابھی اٹھیں گی مجھ سے ناشتہ مانگیں گی تو ان کو کھانا کھلاؤں گی اپنے ہاتھوں سے. ویسے تو نہیں جانے دے سکتی تو بھاگنے مارو. مارو سنبھالو اسے. تم سمجھنے کی کوشش کرو. اماں کو نہیں لے کے جا سکتے. وہ میرے بغیر نہیں رہ سکتی. میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتی. ایسے جانے تم. وہ میرے پاس نہیں. مجھے پتا ہے. پیچھے ہٹ جاؤ. تمہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے مارو. میں نہیں رہ سکتی ہوں اماں کے بغیر. وہ چلی جائیں گی تو کیا ہوگا میرا. مانوما سامان اٹھا. آپ نے بلایا بیبی. ہاں میں نے سوچا کچھ ادھورے کام مکمل کر لوں. میں
बेवा के रूप में कैसी लग रही? बेबी मुझे दुख है आपका। मुझे ये काला जोड़ा पहनाने वाला कौन है भला? तेरा भाई, और गवाही से ना रोकने वाला तेरा बाप। मेरी बर्बादी और दुख का हर रास्ता तुमसे जाकर मिलता है नाजनीन। बेबी पर अब मैं तो इस घर की बहू हूं, मेरा रिश्ता इस घर से, आपसे है। पर हकीकत तो कुछ और ही दिखाती है। मेरे साथ मेरे शौहर के जाने के बाद जो कुछ हुआ, तुम्हारे साथ तुम्हारे शौहर के सामने होगा। अम्मा को क्या जरूरत थी इतनी जल्दी वो जग सुधारने की? अच्छा भला दुबई जा रहे थे, फ्लाइट भी हो गई थी, हनीमून ही हो जाता। क्या था अगर अम्मा एक दो घंटे और जी लेती तो हमारी फ्लाइट कैंसिल करवा के खुद अपनी फ्लाइट ले उड़ी। मैं उजड़ गई, मेरी बेटी मर गई, तो तुम सुहागन क्यों रहो? अपने बाप को जाकर सारे अहवाल तफसील से शद्दोमद लगाकर बताना। तुम्हारी तकलीफ पर उसका दिल कटेगा, तब उसको मेरी बेटी का एहसास होगा। दुल्हन को ले जाओ, गाड़ी में बिठाओ और रवाना कर दो। सीमी, मुझे मेरी बच्ची से जुदामत करे, छोड़ो मुझे। बेबे, चौधरी साहब, बेबे, सीमी, चौधरी साहब। सच तो मानुमा तुम जानती हो, और तुम्हारा सच तो ये है कि बस तुम सुबह गई और अम्मा चिट लेटी थी। भला ये क्या सच हुआ? कुदरती मौत थी, खुदकुशी थी कि कत्ल? तुम मुझे अम्मा का कातिल कह रही हो? कहने से क्या होता है मानुमा, तुम राहिल के ना मिलने पर दुखी थी तो पता नहीं गुस्से में क्या हुआ होगा। मारुख, ये तुम क्या कह रही हो? मैं क्या कह रही हूँ राहिल, बाहर सब औरतें यही कह रही हैं कि मानुमा ने अम्मा को मारा है। मारुख बस, वो लोग जाहिल हैं, जाहिलों की क्या बात का यकीन करना? तुम अपनी बहन के लिए इस किस्म की बात कह रही हो? मानुमा ने चाची के लिए क्या कुछ नहीं किया, कितनी कुर्बानियां दी हैं, और तुम हो के? मैं तो सुनी सुनाई बात कह रही हूँ राहिल, मैं थोड़ी ना कोई इल्जाम लगा रही हूँ मानुमा पर। मानुमा, चाची के स्वयं का खाना मैं करूंगा, तुम किसी चीज की फिक्र मत करना। फिलहाल मैं दुबई नहीं जा रहा, यहीं हूं, और कोई भी काम हो तो प्लीज तुम परेशान मत होना, मुझे बता देना। क्यों मानुमा, क्या जरूरत थी हाँ में सर हिलाने की? मैं यहां एक पल नहीं रुक सकती, इसलिए शादी नहीं की है मैंने कि यहां पे मैं रोती बसूरती रहूं।
कुछ तो ख्याल करो मारो। क्यों, तुमने ख्याल किया है मानुमा? रोने का बहाना करके राहिल के गले लग गई। मुझ पर क्या बीती है अंदाजा भी है तुम्हें? भले तुम किसी जमाने में राहिल की मंगेतर रही हो, पर अब ये किस्सा खत्म हो गया है मानुमा। अब मैं उसकी बीवी हूँ और मुझसे ये आंख मचोलियां बर्दाश्त नहीं होंगी। हमने कोई गुनाह नहीं किया बाबा साईं के घर में छुप के बैठ जाएं। और ये जन्नतगढ़ बेबे का नहीं, हमारा गांव है, हमें यहां कोई कुछ नहीं कह सकता। फिर भी मौत कस्बे गांव और गोठ का हिसाब नहीं रखती पुत्र। तो फिर जब मौत इतनी बरहक और खुद मुख्तार है तो आपको क्यों डर लग रहा है बेबे से? मुझे बेबे से डर नहीं लगता। तुम्हारे चले जाने से डर लगता है। हर बाप की तरह अपने जवान खून के चले जाने से डर लगता है। अपनी औलाद को मरते हुए कौन दे सकता है पुत्र? बाबा साईं, मुझे कुछ नहीं होगा, मैं आपको छोड़ के कभी कहीं नहीं जाऊंगा। अभी ठीक है, इस हवेली की दीवारों को पार करके तुम बाहर नहीं जाओगे। ये मेरे दोनों हाथ हैं, वाहिद और तुम। क्या तुम चाहते हो कि मेरा एक हाथ कट जाए? बाबा साईं, तुम अपने बाप को कटे हुए हाथों के साथ माजूर देख सकते हो? बाबा साईं, आप कैसी बातें कर रहे हैं? अच्छा ठीक है, जो आप कहो, मैं घर से बाहर नहीं जाऊंगा। बस आप ऐसे परेशान मत रहें, मैं चौधरी अकबर को कमजोर नहीं देख सकता। और हाँ, वो नाजनीन से बात हुई आपकी? हाँ, वो बहुत डरी हुई है। बेबे ने उसका जीना अजीर्ण बना दिया है वहां। पता नहीं मेरी धीर रानी वहां पे क्या कुछ सह रही है। अब ठहरिए, मैं उसे बात करता हूं। बाबू से आपने क्यों कहा कि हम दुबई नहीं जा रहे? क्योंकि इस वक्त जाना मुनासिब नहीं है मानुमा के लिए, उसे हमारी तसल्ली और सहारे की जरूरत है। तो कब मुनासिब होगा? सबके मर मराने के इंतजार में बूढ़ी हो जाऊं मैं? मारुख, ये तुम अपनी बहन के लिए बात कह रही हो? हाँ, इसलिए कि मानुमा ने अपने लिए जिंदगी खुद चुनी है, तो मैं क्यों भेंट चढ़ूं? मुश्किल से अम्मा से जान छूटी तो अब मानुमा मेरी खुशियों की दीवार बन गई। किस किस्म की बातें कर रही हो तुम मारुख? कुछ नहीं, आप बस अभी के भी टिकट करवाए, मुझे दुबई जाना है। इतना बड़ा हादसा हुआ है, हम अभी कैसे जा सकते हैं? हादसा नहीं है राहिल, ये कुदरत का यही कानून है। और अम्मा की उम्र हो गई थी, आप मानुमा को नहीं जानते, बहुत बहादुर है, रह लेगी वो। और वैसे भी शमून आ जाएगा, आप बस कल के कल टिकट करवाए, मुझे जाना है। क्या सोचने बैठ गए राहिल? अब मानुमा को खोने का ऐसा भी क्या पछतावा कि आप ऐसे भरपाई कर रहे हैं? बस तो फिर मैं ये समझूं कि शादी मुझसे और फिक्र मानुमा की। ऐसी बात नहीं है मारुख, मानुमा को मैं तुम्हारे हवाले से ही देखता हूँ, साली है वो मेरी। और वैसे भी चाची के मौतबर कौन है, बीवी या साली? तुम मेरी बीवी हो तो तुम ही मौत पर हो ना मेरे लिए। तो बस फिर ठीक है,
करवाएं टिकट और चलें। अच्छा बाबा ठीक है, मैं टिकट्स करवाता हूँ, लेकिन अब प्लीज अपना मुंह ठीक कर लो। शमून भाई कहाँ है? घर पे नहीं है, अकेला रहता है ना। नहीं बाबा साईं, ये सब इसी की वजह से हुआ है। सुकून मिला ना मेरे दम करने से? बेबे कब हमें सुकून मिलेगा? है मार दिया हमारे सरकार को, मार दिया जालिमों ने। मानुमा की क्या बात है, ये हमारी दावत है राहिल। मुझे नहीं समझ में आता कि मैं करूँ क्या, तुम जाकर बात करो उससे। इस चांद पे दाग नहीं। कौन? मनमन, मैं हूँ दूध वाला। हमें तो क्या है मनमा, हमारे लिए दूध लेकर आया था। पर मैंने तो दूध नहीं मंगवाया। मैंने सोचा अम्मा की वफा के बाद तुम बाहर कैसे जाओगी? खाना बनाने के लिए सब्जी का जरूरत तो पड़ा होगा ना। मैं ही ले आया, ये रख लो सब्जी आप। अनमा, शमून भाई कहाँ है? घर पे नहीं है, अकेला रहता है ना। तुम फिक्र मत करना, तुम बिल्कुल परेशान मत होना। कोई नहीं, मैं आता जाता रहूंगा। ठीक है, ये ले लो। नहीं आप, शुक्रिया, मुझे चाहिए नहीं। देखो मनमा, मैं ऐसे नहीं जाऊंगा। दूध ले लो, मैं चला जाऊंगा। तुम दूध दूध लो, ये लो। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़ जी। मैं ना उसको कोई आंख नहीं पहुंचता कि मेरी धी को जलील करे। उसकी दुश्मनी मेरे साथ है, ये तो उसकी बहू है, उसकी पोती की माँ है। बाबा साईं, मेरी बेटी, मुझे मेरी बेटी ला दो, मैं उसके बगैर मर जाऊंगी। मैं साजिद से बात करता हूँ, वो कैसे तुम्हारे साथ ये सब होता देखकर चुप खड़ा रहा? तुम पूछोगे और फिर वहां से मुझे तलाक का कागज आ जाएगा। नाज़नीन? नहीं बाबा साईं, ये सब इसी की वजह से हुआ है। इसकी गवाही ने बेबे की, मेरी, भाई साहब की, सबकी जिंदगी बर्बाद कर दी। इसने अपना नाम ऊंचा करने के लिए हम सबकी जिंदगियां दांव पे लगा दी, और अब भी तुम बात करोगे मेरे शौहर से? नाज़नीन, धीरानी धीरानी, अब संभालो अपने आप को। नहीं बाबा सही, नहीं, अगर ये संभाल लेता तो बात इतनी खराब ना होती। अब तो खुश हो ना, मर गई मेहरीन, छोड़ आई मैं अपना घर, खत्म हो गया सारा रिश्ता,
चौधरी आफ्ताब के घर का इस हवेली से। मौलवी साहब आप आज तुम्हारी मरहुमा माँ के लिए मस्जिद में खत्म कराया था, सोचा कितनी अकेली होगी तुम। हाल अहवाल ही पूछिया हूँ, आखिर बेटी हो तुम हमारे मोहल्ले की, किसी चीज की जरूरत है तो बताओ। किसी चीज की भी जरूरत नहीं है मौलवी साहब, आपने पूछ लिया ये बहुत बड़ी बात है। आप ठहरे, मैं चंदा ले आती हूँ मस्जिद के लिए। अरे नहीं रहने दो, आज ना सही फिर कभी सही। आज तो मैं तुम्हें दम करने आया था कि तुम्हारे दिल को सुकून मिले, दुख कम हो तुम्हारा। सुकून मिला ना मेरे दम करने से। अच्छा तो चलता हूँ, अब तो आना जाना लगा रहेगा। चाय। अरे आप ही को तकल्लुफ क्या, खामखाई को तकलीफ हुई। अरे राहिल भाई, इसमें तकल्लुफ की क्या बात, और वैसे भी तो आप लोग दुबई जा रहे हैं ना, फिर शादी का नया जोड़ा है, दावत तो बनती है, ले। क्यों ना मारो, तुम बहुत प्यारी लग रही हो, तुम पे इतना प्यारा नूर चढ़ा, लगता है ये सब राहिल भाई का ही कमाल है। शमून, मालूमा को नहीं बुलाया था? हाँ बुलाया था ना। जमीला तुमने पैगाम भिजवाया था ना? हाँ हाँ मैं गई थी और मैंने दरवाजा भी खटखटाया लेकिन किसी ने खोला ही नहीं। असल में मसरूफ भी बहुत होती है ना इसी वजह से। मानुमा की क्या बात है, ये हमारी दावत है राहिल। तभी तो मैं कह रहा हूँ मानुमा बहुत अकेली रह गई है, उसे तुम्हारी जरूरत है शमो, उसका ख्याल रखा करो। और वैसे भी जमीला के जो इख्तलाफात थे वो चाची से थे। चाची तो नहीं रही, मेरा ख्याल है तुम लोगों को वहाँ जाके रहना चाहिए उसके साथ। हाँ यही कहा मैंने जमीला से। हाँ हाँ इन्होंने मुझसे जिक्र किया था और हम उनके पास जाके रहेंगे, और वैसे भी अब वो अकेली हैं, अब कहाँ के इख्तलाफात। वो कहते हैं ना एक से भले तीन, और तीन तो 13 के ही बराबर होते हैं ना। राहिल भाई मैं आपके जाने का इंतजार कर रहा हूँ, आप जैसे ही दुबई जाएंगे मैं भी वहाँ पे जाके शिफ्ट हो जाऊंगा, आखिर वो मेरी भी बहन है, आप परेशान ना हो। स्कूल नहीं गए आप आज? ऐसा कैसे चलेगा आप ही? आपने खुद को इतने दिन से घर में बंद करके रखा है। आप ही जिंदगी का कारमा रुकता तो नहीं है ना, तो फिर आप क्यों रुक गई हैं? मारूफ ने मेरे साथ भी तो इतना बुरा किया ना, क्या मैं रुक गया, क्या मैं दुख में नहीं ना, तो फिर आप क्यों? अच्छा ना आप ही छोड़े, ये देखिए मैं समोसे लेके आऊं आपके लिए। आप ही ये सब क्या है, दुकान वुकान खोलिए क्या? मोहल्ले वालों ने वैसे कुछ चीजें भिजवाई हैं मेरे ख्याल के लिए। मुझसे ना एक काम कहूंगी तो करोगे? हाँ भैया आप जो बोले हुकुम करें बस। तो प्लीज किसी तरीके से शमून को मनाओ कि वो यहाँ आकर मेरे साथ रह ले, मैं बहुत अकेली पड़ गई, मुझे नहीं समझ में आता कि मैं करूं क्या, तुम जाकर बात करो उससे। आपको क्या लगता
नहीं गया हूँगा मैं उसके पास, गया था मैं उसके पास, लेकिन वो और उसकी बीवी सिर्फ एक ही बात बोली कि जब तक हमारे आपसी मसले हल नहीं हो जाएंगे हम उस घर में वापस नहीं आएंगे। खैर बाप बोल रही है तुम, एक दफा और चला जाऊंगा। तुम लोग दुबई जाकर हमें भूलना जाना, और वैसे भी मारो कि तुम्हारा इकलौता भाई है, उनकी बड़ी ख्वाहिश है दुबई घूमने की। राहिल भाई मेरे लिए कोई दुबई में काम मिल सकता है? मैं भी चाहता हूँ मैं थोड़ी नौकरी वोकरी करके थोड़ी तरक्की कर जाऊँ। और नहीं तो क्या, आज हम दो हैं कल चार होंगे, और वैसे भी हमारे कितने काम अधूरे रह जाते हैं ना। काम तो बहुत से अधूरे रह गए जिन्हें शायद अब मुकम्मल हो जाना चाहिए। आपी तुम्हें पता है राहिल भाई और उनकी बीवी दुबई जा रहे हैं। राहिल तो कह रहा था कि, अरे आप ही क्या कहना क्या सुनना, हाँ वो भी राहिल का, हंसी मजाक मस्करे। वैसे भी आजकल उस घर पर वो जो नई बहू आई है ना, सिर्फ उसका राज है। अभी कहो ना मुसीम, मेरे अब्बा चाहते थे कि उनकी सारी जिम्मेदारियां मैं निभाऊं। मरने से पहले उन्होंने मुझे कुछ नहीं दिया, अलबत्ता एक वादा लिया था मुझसे कि सबका ख्याल रखूं, उनकी जगह ले लूं, और मैंने ऐसा ही किया। बहुत ईमानदारी से अपनी सारी जिम्मेदारियां पूरी कर दी। लेकिन अब जब मैं सोचती हूँ ना तो मुझे अपनी किस्मत पे यकीन नहीं आता। मेरे पास क्या रहा है यार, सब कुछ करने के बाद, सब कुछ गंवाने के बाद मेरे हाथ तो खाली रह गए। आप ही कम से कम अब तो समझो अपनों और गैरों का फर्क। तुम्हारे अपनों ने जो खुदगर्जी की मिसाल रकम की है ना, गैर तो उसके बारे में सोचते हुए भी कब कब आएंगे। देखो तुम खुद देखो कैसे मोहल्ले वाले तुम्हारा ख्याल रखते हैं, कैसे दूध सब्जी तरकारी सब लेके आए हैं। तुम खुद फैसला करो ना कौन बेगर्ज है और कौन खुदगर्ज। आप ही अभी देखो मैं तुम्हारा सगा नहीं हूं, लेकिन आज भी मैं जब तुम्हारी आंखों में आंसू देखता हूं ना तो वो आंसू मेरे अंदर आग लगा देते हैं। आप ही जो मरे मैं उनसे पूछिएगा खुदा, और जो जिंदा है उन पे लानत। मैं कोई बहुत बड़ी दावत अरेंज नहीं कर सकता, लेकिन जहां तुम और मैं बैठ जाए वो जगह दावत सही है, और इस दावत का मेन्यू समोसा। लो ना आप ही प्लीज। मैं दिल नहीं करा मौसम तो साइड में। आप ही समोसा खाने के दिल नहीं करा, मैं तो इतने शौक से खाता हूँ, और मैं इसीलिए आया था कि आपको ही बहुत पसंद है। अच्छा ना प्लीज। नहीं दिल करा ना मेरा, कर रहा था मैं ले लेती हूँ, भूख लगी मैं बाद में खा लूंगी। ठंडा हो जाएगा यार प्लीज। मैं कह रही हूँ ना।
बेबे सरकार, सरकार मैं तो कहता हूं ज्यादा देर नहीं करनी चाहिए। आह चौधरी की वजह से हमारे सरकार नहीं रहे। मेरे हाथों में पल के जवान होने वाला कल का ये बच्चा मुझे आईना दिखा रहा है। हाय बेबी सरकार, जिसने खुद रिश्तों की लाज तक रखी उसे किस चीज की उम्मीद। हाय जिसने आपको बेबकी का जोड़ा पहनाया उसकी हवेली खुश और हमारी हवेली वीरान। हाय बेबी सरकार, हाय यतीम हो गए हम, हमारी कचहरियां जो चौधरी आफ्ताब के कहकों से गूंजा करती बेबे आज वहां वीरानी ही वीरानी है। आए मार दिया हमारे सरकार को। सरकार गांव वालों के जेन में सिर्फ एक ही सवाल है कि कब हमारे सरकार की रूह को तस्कीन मिलेगी, कब उनका कातिल अपने अंजाम को पहुंचेगा, कब हमारे कलेजों को ठंडक पहुंचेगी बेबे, कब हमें सुकून मिलेगा। आए मार दिया हमारे सरकार को, मार दिया जालमों ने। चांद पे दाग।